सर हमको ना चाहते हुए भी आपको स्कूल से निकालना पड़ेगा। सर कल मेरा बर्थडे है, बच्चों ने भी तैयारी करी है, उनका दिल टूट जाएगा। ठीक है, उसके बाद मत आइएगा। अरे कल तो सर का बर्थडे है ना। कल का क्या प्लान है? इधर आओ, जल्दी करो, सर आ जाएंगे। मैं तो चाहता हूँ अपन हर साल सर का बर्थडे ऐसे ही मनाएं। हाँ चलो चलो लाइट्स ऑफ कर देते हैं। ये लाइट को क्या हुआ? हैप्पी बर्थडे सर। हाँ विजय सर इतने उदास क्यों लग रहे हैं? अब बच्चों को कैसे बताऊं, ये मेरा आखिरी दिन है। सर आइए ना। करते हैं। हाँ आया। सर ये कार्ड देखो, अब बेस्ट टीचर हो हमारे। हाँ सर, हम स्कूल भी आपसे और कॉलेज भी आपसे पढ़ेंगे। कैसे बताऊं इन्हें? सर एक गाइड करिए ना। बच्चों मुझे माफ करना, अब मैं कभी स्कूल नहीं आऊंगा। पर सर